नमस्कार, आज हम आपको बताते हैं कि सबमर्सिबल के वायरिंग कैसे की जाती है। पहले हम क्या करेंगे, मोटर का स्टिक लगा देंगे। उसके बाद कितने गिन के? 9 9 गिन के। हाँ कितने? एक बाल्टी वाइट हो ना, वाइट भी ले लो, छोटी मोटी हो तो बाकी। हो रहा है, पागल हो रहा है, पागल हो रहा है, हैं? कौन तो हो जाएगा, खट्टा जब लगेगा, हो जाएगा, गोटी का तो काम हो नहीं, कौन हो जाएगा जब खट्टा लगेगा, 500 कौन तो पहिए उतार पहले तो चोरी करनी पड़ेगी, चोरी भी करनी पड़ जाएगा।